अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ डॉक्टर फरजाना, माहिर इमराज़ निस्वा व इत्फ़ाल। आज का टॉपिक जो मैं बताऊंगी वो है अस्थमा और उसका इलाज। बच्चों को, बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको बहुत जल्द ठंड लग जाती है, मौसम का असर बहुत जल्दी हो जाता है और उनके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ियत बहुत कम होती है, जब भी वो बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं। इसलिए मैं बताती हूँ कि जब बच्चे छोटे हैं तो उनका ख़्याल रखा जाए और उन्हें ऐसी ग़िज़ा दी जाए, इस तरह से उनका देखभाल की जाए कि उन्हें ठंड ना लगे, और ख़ुराक ऐसी दी जाए कि खांसी की शिकायत ना हो। जैसे मसलन ठंडी चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम वगैरह, इस तरह की चीज़ें बच्चों को ना दी जाए। इस तरह के बच्चे जो वीक होते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, बार बार जिनको सांस का अटैक होता है, बार बार जिनको खांसी और नज़ला ज़ुकाम रहता हो, तो उनको इन चीज़ों को देना ही नहीं चाहिए, इसलिए कि ऐसी चीज़ें इन लोगों को बहुत जल्दी नुकसान देती हैं। और फिर क्या होता है कि उसे जो है सांस की तकलीफ़ शुरू हो जाती है, दमा का अटैक हो जाता है बच्चों को, और आगे बढ़कर फिर ये निमोनिया इख्तियार कर जाता है। इस वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा शदीद बीमार हो जाते हैं। बच्चों के खातिर जो है ना, माएँ बहुत परेशान रहती हैं। जब बच्चों को ऐसी तकलीफ़ हो जाती है तो माँओं की नींदें ख़राब हो जाती हैं, इसलिए बच्चों को तकलीफ़ ज़्यादा रात के वक्त होती है। ऐसे बच्चों को जिनको दमे का अटैक हो, सांस की तकलीफ़ हो जाए बच्चों को, फिर ये है कि उनको नींद भी नहीं आती, और रात के वक्त, ज़्यादातर रात के वक्त खांसी का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो इस सिलसिले में मैं आपको बहुत सारी दवाइयाँ बताऊंगी, आप बच्चों को इस्तेमाल करवाएं और इंशाअल्लाह बच्चों को बहुत फ़ायदा होगा। और होम्योपैथिक में इसका इलाज बहुत अच्छा है, और आप देखेंगी कि माशाल्लाह से आपके बच्चे बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। इस सिलसिले में मैं आपको बताऊं, सबसे पहले आप ये करेंगी कि जैसे ही बच्चों को ठंड लगे, आपने एक दवा है हमारे पास जिनका नाम एकोनाइट है, आप फ़ौरन एकोनाइट 30 शुरू कर दें बच्चों को देना, ठीक है। उसके बाद जो है एक और कॉम्बिनेशन बताती हूँ। एकोनाइट के बाद आप देना शुरू करेंगे एंटिमटाट, उसके बाद ब्रायोनिया 30 एंड नेट्रम सल्फ एंड एपिका। ये तमाम दवाइयाँ 30 पोटेंसी में आप एक कॉम्बिनेशन बना लें, या फिर आप इनसे सिंगल ही इस्तेमाल करवाएं। इससे यह है कि आपको बच्चों को बहुत आराम आएगा, ठीक है। अगर इसके अलावा भी बच्चों को आराम नहीं आता है तो आप जो है एक दवा आप लिख लें, एमोनियम कार्ब बहुत बेहतरीन दवा है। आप इन दवाइयों के साथ उसे भी इस्तेमाल करेंगी, लेकिन ये जो 4 दवाइयाँ मैंने पहले बताई हैं ये अलग इस्तेमाल होंगी, और एमोनियम कार्ब जो है वो अलग रखेंगी, सिंगल यूज़ करेंगी। ये दोनों बारी बारी से, यानी कि उन 4 दवाइयों के कॉम्बिनेशन आप बनवा लें किसी क्लिनिक पे जाकर, और एमोनियम कार्ब अलग बनवा लें, और दोनों दवा जो हैं आप 2-2 घंटे से आप बच्चे को दें।
अगर बच्चों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, तो आप 15-15 मिनट से भी 3-4 खुराकें दे सकती हैं। अच्छा, बहुत ज़्यादा सीने में बलगम जमी हुई है और बच्चों को बहुत तकलीफ़ हो रही है, तो इस सिलसिले में मैंने एक कॉम्बिनेशन बनाई, बहुत बेहतरीन है, ब्रायोनिया एंड रस्टॉक्स। ये दोनों दवा 30-30 में आप यूज़ करेंगे, 30 पोटेंसी में, ब्रायोनिया एंड रस्टॉक्स। इन दोनों दवाइयों को मिक्स करके आप किसी क्लिनिक में बनवा लीजिए। और जो बहुत ज़्यादा खुश्की हो रही हो, बच्चे बहुत तकलीफ़ में हैं, तो आप ये दवा जब देंगी तो बच्चे का जो है अंदर से जो बलगम खुश्क हो चुका है वो बाहर निकल आएगा। उसके बाद आप ये करेंगे, जो दवा मैंने पहले बताई वो फिर दोबारा आप यूज़ करना शुरू कर दें और मुस्तकिल आप देती रहें, यानी कि ये हफ्तों तक आप यही दवा चलेगी। और इसके अलावा, दवा के अलावा जो है आपने इनका खाने पीने का ख्याल रखना है, इनके ग़िज़ा का ख्याल रखना है, इनके कपड़ों का ख्याल रखना है। ग़िज़ा में ऐसी चीज़ें दें ताकि उन्हें ठंड ना लगे, ठंडी चीज़ों से बिल्कुल परहेज़ है। कोल्ड ड्रिंक आप नहीं देंगी, आइसक्रीम नहीं देंगी, बच्चा खा कितना ही रोए, कितना ही ज़िद करे, आप नहीं देंगी। परहेज़ रखेंगी तो इंशाल्लाह आपका बच्चा बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। इसलिए कि इस बीमारी में ऐसा होता है कि फेफड़े जो हैं वो बच्चों के बहुत वीक हो जाते हैं, लंग्स बहुत वीक हो जाते हैं। तो आपको ऐसा करना है कि जो बार बार अटैक होते हैं हर 15 दिन पे, 10 दिन पे, तो आपकी ये ड्यूरेशन को बढ़ाना है, ताकि जो बच्चा आपके 15 दिन में बीमार होता है, आप ये दवा इस्तेमाल कराएंगी और साथ परहेज़ रखेंगी तो इससे बढ़ जाए। 15 दिन पे अगर हो रहा है तो 1 महीने के बाद हो, 1 महीने पे हो रहा है तो फिर 2 महीने पे हो, इस तरह से ड्यूरेशन बढ़ता चला जाए। तो इस तरह से क्या होगा, इस दौरान आपके बच्चे का लंग्स जो है वो मज़बूत हो जाएगा और फिर वो बीमारी से काफ़ी दूर होते चले जाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। डॉक्टर्स कहते हैं कि जिन बच्चों को अस्थमा का अटैक हो चुका है तो 10 साल की उम्र तक इनके साथ यही मतलब कि रहेगा, कमज़ोरी, बार बार अटैक होते रहेंगे, बार बार बीमार होते रहेंगे। और एंटीबायोटिक्स वगैरह काफ़ी इस्तेमाल की जाती है इस सिलसिले में। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि मैं 5 साल की उम्र तक या 2.5 साल में ही मैं ये क्लियर कर दूँगी, इसलिए कि मैंने कई पेशेंट इस तरह से मैंने उनका इलाज किया है और माशाल्लाह से 10 साल किया, 2.5 साल की उम्र में इंशाल्लाह वो बच्चा बिल्कुल ठीक हो गया। और ये कि लोग हैरान है कि बच्चा कैसे ठीक हो गया इतनी जल्दी। इसलिए ठीक हो गया कि उसके साथ बहुत दवाइयों का भी ख्याल रखा गया, साथ उनके खाने का, पीने का, लिबास का, हर तरह का ख्याल रखा गया। खाने पीने में ऐसा है कि आप जो है ना ब्राउन कलर की तमाम चीज़ें, कोको की बनी हुई तमाम चीज़ें, टॉफ़ियाँ और बिस्किट्स, कुछ भी हो कोको फ्लेवर में आप बच्चों को नहीं देंगी, इसलिए कि कोको की बनी हुई तमाम चीज़ें जो हैं लंग्स को और सिकुड़ देते हैं। और ये ठंडी चीज़ें, मौसम जैसे तब्दील हो, हवा का लगना, इन तमाम चीज़ें जो है ना बच्चों को नुकसान पहुंचाती हैं। इन तमाम चीज़ों से आपने अपने बच्चों को बचाना है। लिबास में भी रेशमी लिबास नहीं पहनाना है और ये गर्मी पसीने से बचाना है बच्चे को। ख़ास तौर पे बच्चों को पसीना आता है, हवा लगती है, फिर उसे खांसी का अटैक शुरू हो जाता है और उसके बाद आपको नज़ला शुरू हो जाएगा बच्चों को। नज़ले के बाद फिर खांसी, फिर सांस का चलना शुरू हो जाएगा, फिर पसलियाँ चलनी शुरू हो जाएंगी। और जब पसलियाँ चलती हैं तो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है, बहुत मुश्किल से बच्चों को संभालना पड़ता है पसलियाँ जब चलने लगें तो। इस सिलसिले में ये तो बच्चों के लिए जो है कॉम्बिनेशन जो हमने आपको बताई हैं, एकोनाइट 30, नेट्रम सेल्फ 30, ब्रायोनिया 30, एपिका 30। आप ये
किसी क्लिनिक से बनवा लें। अच्छा, एक और मेडिसिन मैं बताती हूँ, नेट्रम सेल्फ जो 30 जो मैंने बताई हैं, तो नेट्रम सेल्फ 200 और एंटीमटार्ट 200 इसकी अलग बनवा लें, इसकी अलग बनवा लें। इसे जो है ना सुबह निहारमो और रात सोने से पहले एक एक खुराक सिर्फ दें, और बीच में ये वाली दवा जो मैंने बताई हैं 4 दवाइयों का कॉम्बिनेशन, ये आप देती रहें 2-2 घंटे से। बहुत ज़्यादा लंग्स जो है ना ख़राब हो गए हैं, बहुत फेफड़े में ऐसा महसूस हो रहा है कि बहुत ज़्यादा बलगम है और बच्चा बहुत तकलीफ़ में है, तो एमोनियम कार्ब जो है ना वो बनवा लें 30 में। और ये दोनों दवा जो है ना इसी तरह से चलती रहेंगी। और रात की जो खुराक जो मैंने दी है वो आप सुबह व शाम देंगी। इंशाल्लाह आपका बच्चा 1 हफ्ते में ही कवर कर जाएगा, और आपने दवा देती रहना है कुछ दिनों तक। अच्छा, बच्चों के साथ, बच्चों के अलावा बड़ों को भी ये तकलीफ़ हो जाती हैं। जिनका 10 साल के अंदर क्लियर नहीं हुआ चेस्ट, तो ये है कि ये बड़े तक ही रह जाता है। तो बड़ों के लिए ये है, उनके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़देह है। बड़ी उम्र के जो हैं लोग हैं उनके साथ बड़ा मसला हो जाता है। मैंने काफ़ी पेशेंट देखे हैं, लेकिन उन्हें अफाका नहीं होता किसी चीज़ से, और फिर ऐसा होता है कि वो दवाइयों ही पे रहते हैं, गुजारा करते हैं। फिर उनके लिए भी काफ़ी बेहतरीन दवा है, वो मेडिसिन मैं आपको बताती हूँ। उनके लिए भी ये है कि यही जो दवा मैंने बताई ये चलेगी, बीच में गोलियाँ, ठीक है। और 2 दवाइयाँ मैं टेंचर बताती हूँ, वो आप जो है ना सुबह व शाम अगर देंगी तो इंशाल्लाह उनको बहुत आराम आएगा। और उनके साथ भी मसला यही है कि आपने उनका भी ग़िज़ा का ख़्याल रखना है और खाने पीने का ख़्याल रखना है, इसलिए कि उनके अंदर भी क़ुव्वत मुदाफ़त की बड़ी कमी होती है। खून, इस मर्ज़ में खून की कमी हो जाए, सबसे ज़्यादा खून की कमी हो जाती है जिस्म में, तो इसलिए इनका ख़्याल बहुत रखना है और इन्हें दवा जो है ना ठीक टाइम पे देना है। और 2 दवा जो मैं लिखवाती हूँ, एरेलिया रेस टेंचर है, वो आप जो है ना उनको देंगी। बाज़ पेशेंट को ऐसा होता है कि रात के वक्त लेटते ही बिस्तर पे लेटते ही खांसी शुरू हो जाती है, और यानी कि इतनी ज़्यादा खांसी होती है कि वो लेट ही नहीं पाते। फिर आप ये दवा, ये टेंचर आप उनको देंगी, नीम गर्म पानी में डालकर 10 कतरे आप दे दें और 15-15 मिनट से 2-3 दफ़ा दें, इंशाल्लाह उनको आराम आ जाएगा, ठीक है। और दूसरी दवा एक है, उसका भी बहुत फ़ायदा है। बाज़ बड़े उम्र के लोगों को ऐसा होता है कि क़ल्बी दमा यानी कि उनके दिल की कोई तकलीफ़ होती है, दिल बड़ा हो जाए या ऐसे कुछ उनके साथ तकालीफ़ होती हैं, तो इसकी वजह से भी जो है उनको ये दमे की शिकायत हो जाती है, ठीक है। और आम दमा में भी हम दे सकते हैं, और ख़ास तौर पे क़ल्बी दमा जब हो तो भी जो है ये दवा ही उनको फ़ायदा करेगी, और काफ़ी बेहतरीन दवा है काफ़ी बेहतरीन दवा है। और जिस पेशेंट को भी मैंने दिया है बहुत फ़ायदा हुआ है, तो इस दवा का भी इस्तेमाल इंशाअल्लाह आप करें। ये जो मैं बता रही हूँ ये बड़े उम्र के लोगों के लिए, कि बड़ी उम्र के लोगों को भी सांस की तकलीफ़ हो जाती है और काफ़ी तकलीफ़देह होती है। मैंने कई पेशेंट को देखा, काफ़ी तकलीफ़देह, बच्चों के बामुकाबिल बड़ों को ज़्यादा तकलीफ़देह होती है। तो जो है ये दवा आप इस्तेमाल करवाएं, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा, और जो है सुकून की नींद वो सोएंगे, ठीक है। तो दवा का नाम मैं बताती हूँ, एस्पीडोस फर्मा, ये भी टेंचर है, ठीक है। तो आप ये ले लें, और इसे भी आप जो है 10-10 कतरे आप 3 टाइम दें। और ख़ास तौर पे जिस वक्त ज़्यादा तकलीफ़ होती है, जिस वक्त ज़्यादा उनको
में तो खांसी के दौरे पड़ते हैं या घुटन होती है, सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, तो आप ये 15-15 मिनट से 2 दफ़ा दे सकते हैं। हल्के नीम गर्म पानी में डालकर दें, इंशाल्लाह उनको बहुत जल्दी फ़ायदा होगा, बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। और जैसे इस दवा का ख़ास काम ये है कि खून में ऑक्सीजन की जो कमी होती है, जो रुकावटें होती हैं, इस दवा की वजह से वो रुकावटें ख़त्म हो जाती हैं और खून में ऑक्सीजन की मिक़दार को ये बढ़ाती है। तो ये दवा बहुत बेहतरीन है, तो ये अपने पास रखें, ये तमाम दवाइयाँ। इंशाअल्लाह आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी और अब आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह से आप दवा लेती रहेंगी आपको तकलीफ़ नहीं होगी। और इस गैप जैसे बढ़ता जाएगा अटैक का, तो आपका जो है ना लंग्स मज़बूत होगा, फेफड़े मज़बूत होंगे और इंशाअल्लाह ये दवा बीमारी भी आहिस्ता आहिस्ता जाती रहेगी। तो ये था मेरा आज का मौजू अस्थमा। और बच्चों की देखभाल आप बेहतरीन तरीके से करें और ख़ास तौर पे जो है खाने पीने में आपने इसका बहुत ख़्याल रखना है, बहुत ख़्याल रखना है। बच्चे शादी में या पार्टियों में जा रही हैं और बच्चे जो हैं वहाँ कोल्ड ड्रिंक खाते पीते तो कुछ नहीं है, कोल्ड ड्रिंक शुरू हो जाते हैं, तो इस चीज़ से भी आपको बचाना है बच्चों को। और आइसक्रीम है, कोल्ड ड्रिंक है और बाहर के जो जितनी भी चीज़ें हैं, ये टॉफ़ियाँ हैं, सारे जो है बहुत इस तरह के बच्चों के लिए बहुत नुकसानदेह चीज़ें हैं। बाज़ार की जितनी भी चीज़ें, चिप्स हैं और जो है जेली है वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें बच्चों के लिए बहुत नुकसानदेह हैं। आप बच्चों को बचाएं, सिंपल सी चीज़ें दें और ऐसी चीज़ें जिसमें देखें कि किसमें खटास ना हो, किसमें ऐसी एसेंस वगैरह डले हुए ना हो, तो आप वो चीज़ बच्चों को देने की आदत डालें। और तमाम बच्चा जितना भी ज़िद कर रहा हो, आप बाज़ार की चीज़ें बच्चों को नहीं देंगे, इसलिए कि ऐसे बच्चों में भूख की कमी हो जाती है, भूख की कमी हो जाती है और माँ बाप चाहते हैं कि बच्चा कुछ खाए, तो बाहर की चीज़ें जो ज़िद करते हैं बच्चे वो ला कर दे देते हैं। अगर इसी तरह से देते रहेंगे बाहर की चीज़ें बच्चों को खाने के लिए, तो बच्चा आपका तो कभी नहीं ठीक होगा। ज़ाहिर है बाहर की चीज़ों में ऐसी चीज़ें मिली हुई होती हैं, ऐसी ख़राबियाँ होती हैं जिससे आपका बच्चा फिर दोबारा बीमार हो जाएगा। फ़ायदा क्या हुआ? आपने इतने पैसे ख़र्च किए, बच्चों का इलाज करवाया, ये करवाया, वो करवाया और फिर आपने फिर वही जहर ला कर दे दिया बच्चों को खाने के लिए। तो आप पहले इस चीज़ पे कंट्रोल करें और दवा दें टाइम पे, इंशाल्लाह आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। हर बात का ख्याल रखें, सर्दी का ख़्याल रखें, बच्चों को ठंड ना लग जाए। आप बाइक पे लेके जा रहे हैं बच्चे, इस तरह के बच्चों को आप बाइक में लेके ना जाएं, सामने से हवा लगेगी और ख़ास तौर पे गर्द व गुबार, इन चीज़ों से भी बच्चों को बचाएं। ऐसे बच्चों को बहुत हिफाजत करने की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा। दस्त एलर्जी इन बच्चों को जल्दी हो जाती है। जहाँ ठंडी हवा चलेगी, जहाँ मौसम की तब्दीली होगी, बच्चे बीमार हो जाएंगे। तो पहले इन चीज़ों पे कंट्रोल करना है, बाद में मेडिसिन, ठीक है। तो आप ये सब, अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तो आप मुझसे दोबारा पूछ सकती हैं। टेलीफ़ोन नंबर आप स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है। आपको कुछ भी मशवरा करना हो, कुछ भी पूछना हो, आप मुझसे बिला झिझक पूछ सकती हैं। और जो है, और मैं इंशाअल्लाह मैं बहुत खुश होंगी कि जो आप लोगों ने पूछा और मैं आपको फिर दोबारा और अच्छी तरह से बताकर मैं ज़्यादा मुतमईन हो जाऊंगी कि मेरे पेशेंट को समझ में आ जाए हर चीज़, ठीक है। और आखिर में आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि अगले आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। अच्छा, अब आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।